Hello everyone, I am Sugandha Bansal from Aladdin Health. We are sitting here with Dr. Nitin Jain. He is a respiratory disease specialist working in Jain Chest Care Center. So let's talk about a very common problem, that is snoring, जिसको हम common language में खराटे भी कहते हैं. तो जानते हैं कि ये हमारे जो आजकल फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, पेरेंट्स हर किसी को हो रहे हैं. क्या ये कोई बीमारी है? सुगंधा जी, देखिए, स्नोरिंग पर से कोई बीमारी नहीं है, पर स्नोरिंग एक बीमारी जिसे हम कहते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, उसका एक बहुत ही कॉमन एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिम्टम है. और ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया एक बीमारी है जिसके अंदर हमें रिपीटेटिव एपिसोड्स होते हैं नॉक्टर्नल ब्रीदिंग के, सिजेशन के, जिसके अंदर हमारी ब्रीदिंग की थोड़ी देर के लिए जैसे रुकावट हो गई या कुछ तरीके से आप माने कि ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है हमारी ब्रीदिंग के पैटर्न में, और इसका जो कॉमन सिम्टम है वो स्नोरिंग है. तो जैसे आपने बात किया कि बीमारी है, तो इसके और क्या क्या सिम्टम्स हो सकते हैं? देखिए, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के और भी बहुत से सिम्टम हैं. इसमें सबसे इम्पोर्टेंट तो स्नोरिंग है ही, खराटे आना. इसके अलावा दिन में अधिक नींद आना या हमें बार बार ऊँघना, नींद के दौरान हमारी श्वास की गति कम या ज़्यादा होना, ये रेगुलर ब्रीदिंग पैटर्न रहना, या हमारा इम्पेयर्ड कॉन्सेंट्रेशन, इम्पेयर्ड मेमोरी, सुबह सुबह उठते हैं और सर में दर्द या भारीपन रहता है, सुबह सुबह उठते हैं गला सूखा हुआ रहता है, या फिर हमारा चिड़चिड़ापन या इरिटेबिलिटी, और साथ में या फिर सेक्स में अरुचि, या फिर यानी कि सेक्सुअल डिसफंक्शन, ये सभी इसके कॉमन सिम्टम्स हैं. इसको हम डायग्नोज कैसे कर सकते हैं? देखिए, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया को डायग्नोज करने के लिए हमें एक स्लीप स्टडी से निकलना होता है, जो कि आपके डॉक्टर को आप कोई सी भी इन सिम्टम्स अगर आपको रहते हैं तो आपको अपने चेस्ट स्पेशलिस्ट को दिखा लेना चाहिए, और वो आपको एक स्लीप स्टडी एडवाइस करेंगे जो आप घर पे भी करवा सकते हैं. पर ज़्यादा बेहतर रहेगा कि अगर आप एक रात के लिए अस्पताल में भर्ती हों और उसके बाद आप वो स्टडी कराएं, तो उसके हम इस बीमारी के बारे में पता कर सकते हैं, इसके सभी लेवल्स के बारे में पता कर सकते हैं. तो जैसे ये एक पर्टिकुलर एज लिमिट को होती है या पर्टिकुलर जेंडर को होती है, या किसी को भी हो सकती है? नहीं, ये किसी पर्टिकुलर एज लिमिट में नहीं होती और ना ही पर्टिकुलर किसी जेंडर में होती है. ये किसी को भी हो सकती है, चाहे वो पतला हो, मोटा हो, औरत हो, आदमी हो या बच्चा हो. ओके, तो इसका ट्रीटमेंट कैसे करवा सकते हैं हम? देखिए, सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि सबसे पहले हमें स्लीप स्टडी करानी चाहिए. स्लीप स्टडी के पैरामीटर्स देखने के बाद हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि जैसे कुछ लोगों में सर्जरीज हो जाती हैं, आप उसके बाद सर्जरीज होने के बाद आप बेहतर महसूस करते हैं और आपको बहुत निजात मिल जाती है इस चीज़ से. और कई लोगों में हम ओरल अप्लायंसेज आते हैं, तो ओरल अप्लायंसेज वो लोग यूज़ कर सकते हैं. और ये सबसे इम्पोर्टेंटली जो है वो है CPAP या BiPAP मशीन. वो मशीन हमें यूज़ करनी होती है ओवरनाइट, जब हम सोते हैं उस समय लगानी पड़ती है, और धीरे धीरे आपकी लाइफ जो है बहुत ही बेटर होती जाती है, आपके सिम्टम्स बेटर होते जाते हैं. जैसे कि आपने नॉर्मली सुना होगा कि अच्छी नींद नहीं रही तो आपका दूसरा दिन खराब हो जाता है, तो वो चीज़ें सब खत्म हो जाएंगी और आपकी जो बेसिक आपका जो रूटीन लाइफस्टाइल है वो बहुत ही एनर्जेटिक और स्फूर्ति भरा हो जाएगा. ओके, तो अगर कोई इसका ट्रीटमेंट नहीं करवाता है तो क्या होता है? देखिए, अगर एक बार हमें ये चीज़ पता चल जाती है तो हमें तुरंत हमारे चेस्ट स्पेशलिस्ट को दिखा लेना चाहिए, क्योंकि अगर इसका समय पर उपचार नहीं किया जाता है तो हमारी बॉडी में और भी कई प्रकार की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, जैसे कि हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, हार्ट डिजीजेज, स्ट्रोक, डिप्रेशन, इंटेलेक्चुअल डिटेरियोरेशन, कि वो मरीज आप बौद्धिक विकार जिसे कहते हैं कि मरीज बोलने करने में या आप एक दूसरे से बातचीत करने में बड़ा अलग तरीके से हो जाता है, और इम्पोटेंसी भी इसके कारण हो सकती है. इसलिए हमें इस चीज़ को हल्के में नहीं लेना चाहिए. जैसे कि अगर आपको लगता है कि आपको खराटे आते हैं, या आपके पार्टनर को लगता है कि आप रात को बार बार में बेचैन होकर उठ जाते हैं, या आपकी नींद डिस्टर्ब रहती है, या आपका पार्टनर भी आपकी नींद से डिस्टर्ब रहता है, तो आपको तुरंत स्लीप स्टडी के लिए एक चेस्ट स्पेशलिस्ट से मिलना चाहिए. और हो सकता है कि आप सही समय पर इलाज लें तो जो जैसे मैंने प्रॉब्लम्स बताई लाइक हाई ब्लड प्रेशर और ये सब कुछ, तो इन सब में भी आपको उनसे बहुत बेनिफिट मिलेगा. और ये और हमें ये चीज़ तुरंत रूप से इसको ले लेनी चाहिए और डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए. लोगों को देखो यहाँ पे कैसे कितनी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं जो हम जानते भी नहीं है. तो अगर आपके रिलेटिव्स या नोन्स में किसी को भी ऐसा होता है, काफ़ी स्नोरिंग, काफ़ी सारे इश्यूज होते हैं, तो एक बार डॉक्टर्स के पास जाके कंसल्ट ज़रूर करवाएं.